So good morning, I am Rajiv Kumar, Associate Professor in Department of Physics, SKIT, Jaipur. And today's topic of discussion, Hall effect in element of material science chapter. So Hall effect is basically a very famous experiment in material science. So what is Hall effect? What are the application of Hall effect? Applications are, it is used to determine first types of charge carriers in a given material. Material means it's a conductor or semiconductor. उसमें किस टाइप के चार्ज कैरियर से, इलेक्ट्रॉन से या होल है, उसको हम डिटरमाइन कर सकते हैं. सेकंड, टाइप्स ऑफ सेमीकंडक्टर, वेदर इट्स एन टाइप और पी टाइप सेमीकंडक्टर. थर्ड पॉइंट, मोबिलिटी ऑफ चार्ज कैरियर्स, कि आपके सैंपल में जो चार्ज कैरियर्स हैं, इलेक्ट्रॉन्स और होल्स, उनकी मोबिलिटी क्या है, उसको भी हम डिटरमाइन कर सकते हैं. कैरियर डेंसिटी, एन और पी मीन्स नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और नंबर ऑफ होल्स पर यूनिट वॉल्यूम कितने हैं, वी कैन डिटरमाइन यूजिंग होल इफेक्ट. देयर आर लार्ज नंबर ऑफ एप्लीकेशन ऑफ दिस वेरी फेमस एक्सपेरिमेंट. सो स्टार्ट विद स्टेटमेंट होल इफेक्ट. व्हेन ए करंट कैरिंग कंडक्टर और सेमीकंडक्टर इज प्लेस्ड इन transverse uniform magnetic field, then a potential difference is developed across two end of conductor which is perpendicular to both applied magnetic field and direction of flow of current. This effect is called Hall effect, and the corresponding potential difference and electric field which is developed is called Hall voltage and Hall electric field respectively. Statement kya hai? If we have consider this type of case, now if current, if we assume this is x direction, this is x direction, this is y direction, and this is z direction. This is the direction. So if current is flowing in this direction and the magnetic field applied along this direction, which is perpendicular, so a voltage is developed which is perpendicular to both. So to in dono end ke beech mein jo do end hai, so the front and back, इनके बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा, डेवलप हो जाएगा. दिस इफेक्ट इज कॉल्ड हॉल इफेक्ट. आई विल रीड अगेन. व्हेन ए करंट कैरिंग कंडक्टर और सेमीकंडक्टर इज प्लेस्ड इन ट्रांसवर्स मींस परपेंडिकुलर इन ट्रांसवर्स यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, देन ए पोटेंशियल डिफरेंस इज डेवलप अक्रॉस टू एंड ऑफ कंडक्टर विच इज परपेंडिकुलर टू बोथ applied magnetic field and field and direction of flow of current. This effect is called Hall effect, and the developed voltage, developed electric field is called Hall voltage and Hall electric field. Now explain this diagram. Let us consider a sample of conductor or n-type semiconductor whose the current is flowing along x direction. This we assume x direction, this we assume y direction, this we assume z direction. So current is flowing along x direction, and the applied magnetic field is along y direction. हमने कहा सैंपल की जो लेंथ है l, विड्थ है b एंड थिकनेस है t. So a current carrying sample of length L, width B and thickness T is placed in uniform magnetic field.
देखिए, एज करंट इज फ्लोइंग अलोंग प्लस एक्स डायरेक्शन, वी अज्यूम सो करंट इज फ्लोइंग अलोंग प्लस एक्स डायरेक्शन, सो इलेक्ट्रॉन्स आर मूविंग अलोंग माइनस एक्स डायरेक्शन, सो इलेक्ट्रॉन्स आर मूविंग जस्ट ऑपोजिट टू फ्लो ऑफ करंट, सो इलेक्ट्रॉन्स आर मूविंग इन दिस डायरेक्शन, माइनस एक्स डायरेक्शन. When a moving electron is placed in magnetic field, it experiences a magnetic force. यदि कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करेगा तो उस पर एक फोर्स लगता है, जिसे बोलते हैं मैग्नेटिक फोर्स. फॉर्मूला होता है क्यू वी क्रॉस बी, अराउंड एफ बी इक्वल टू क्यू चार्ज, अराउंड वी डी ई इक्वल ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन क्रॉस बी. As we know, charge of electron is always negative. Write down here minus E. E is 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. VD, electrons is moving in minus x direction. So VD is minus VD IK. B along J cap. So magnetic field is applied along y direction. So, FB equal to minus VDE minus VD put कर दिया cross B, B J के E minus minus plus VDE and B मेरे बाहर आ जाएंगे, I cross J को हम बोलते हैं K के. So, FB is E VDE B K के. तो magnetic force जो electron experience कर रहे हैं along k cap means along z direction, तो क्या होता है जो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं उन पर एक इस डायरेक्शन में z direction में एक फोर्स लगेगा, इसे इलेक्ट्रॉन अपने पास से डेविएट हो जाएंगे, ऐसे डिफ्लेक्ट हो जाएंगे ऐसे. उससे क्या होगा, जो ये सरफेस है इस पर इलेक्ट्रॉन का नंबर धीरे धीरे बढ़ेगा और बैक सरफेस पर नंबर कम होगा. तो जो हमारी फ्रंट सरफेस है दिस सरफेस बिकम मोर नेगेटिव, इलेक्ट्रॉन्स आर डिफ्लेक्ट टुवर्ड्स दिस साइड एंड दिस साइड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन डिक्रीज, दिस बिकम मोर पॉजिटिव साइड. सो देयर आर सेपरेशन ऑफ चार्ज, फ्रंट सरफेस नेगेटिव बैक सरफेस पॉजिटिव, उससे क्या होगा सो इलेक्ट्रॉन्स आर डिफ्लेक्टेड टुवर्ड्स फ्रंट सरफेस, सो फ्रंट सरफेस बिकम नेगेटिवली चार्ज एंड बैक सरफेस बिकम पॉजिटिवली चार्ज. ड्यू टू सेपरेशन ऑफ चार्ज ए पोटेंशियल डिफरेंस और इलेक्ट्रिक फील्ड इज डेवलप, इलेक्ट्रिक फील्ड इज डेवलप. अब देखिए, नो इलेक्ट्रॉन्स आर एक्सपीरियंस इलेक्ट्रिक फोर्स, आपके चार्ज सेपरेट हो चुके हैं तो इसमें पॉजिटिव से नेगेटिव साइड में एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो जाएगा, इसे हम बोलते हैं ई एच होल इलेक्ट्रिक फील्ड. ई एच चार्ज के सेपरेशन के कारण डेवलप हुआ है, इसे हम कहते हैं होल इलेक्ट्रिक फील्ड. तो इन दोनों एंड के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस जिसे हम बोलते हैं वी एच डेवलप हो जाएगा. सो वी एच इज होल वोल्टेज, ई एच इज होल इलेक्ट्रिक फील्ड एंड डायरेक्शन ऑफ होल इलेक्ट्रिक फील्ड पॉजिटिव टू नेगेटिव अलोंग द डायरेक्शन. अब देखिए, नो इलेक्ट्रॉन्स आर एक्सपीरियंस इलेक्ट्रिक फोर्स ड्यू टू द डेवलपमेंट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, इससे क्या होगा, एफ इक्वल टू क्यू इन टू ई, इलेक्ट्रॉन का चार्ज है माइनस ई, तो इलेक्ट्रिक फील्ड है मेरा के कैप के अलोंग, इलेक्ट्रिक फील्ड है मेरा के कैप के अलोंग, तो एफ ई इक्वल टू माइनस ई ई एच के कैप, इलेक्ट्रॉन एक्सपीरियंस इलेक्ट्रिक फोर्स इन माइनस के कैप डायरेक्शन. सो so,
मैग्नेटिक फोर्स लग रहा है के कैप में, इलेक्ट्रिक फोर्स लग रहा है माइनस के कैप, मतलब माइनस द डायरेक्शन में. सो दीज मूविंग इलेक्ट्रॉन एक्सपीरियंस टू ऑपोजिट फोर्स, वन मैग्नेटिक अलोंग प्लस जेड, वन ड्यू टू डेवलप इलेक्ट्रिक फील्ड अलोंग माइनस जेड डायरेक्शन. तो क्या होता है, एक स्टेडी स्टेट रीच करेगी और उस स्टेडी स्टेट में दोनों फोर्स इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक का जो मैग्नीट्यूड है वो सेम हो जाएगा और डायरेक्शन हमारी ऑपोजिट है. सो नेट फोर्स अलोंग जेड डायरेक्शन, बोथ फोर्स एक्टिंग अलोंग डायरेक्शन इज जीरो. तो हमने लिखा एफ बी, दिस इज ई वी डी बी फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, एफ ई ई इंटू ई एच फ्रॉम इक्वेशन नंबर टू. हमने उनका लिया मैग्नीट्यूड. सोल्व इट एंड फाइंड आउट वी डी ई, ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन ई एच अपॉन बी, इससे ई कैंसिल हो जाएगा. इक्वेशन नंबर थ्री. नाउ वी नो द करंट इज फ्लोइंग अलोंग प्लस एक्स डायरेक्शन. सो करंट डेंसिटी वी डिफाइन राइट डाउन एज जे, और जे का फॉर्मूला होता है जे इक्वल टू एन क्यू वी डी. ये फॉर्मूला पहले पढ़ा होगा, द करंट डेंसिटी इक्वल टू एन इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, क्यू चार्ज एंड वी डी ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन. क्यू इज माइनस ई एंड वी डी अलोंग द मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, द मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इन माइनस आई कैप डायरेक्शन ऑपोजिट टू द फ्लो ऑफ करंट. सो माइनस वी डी आई कैप, इन वैल्यूज को मैंने यहां पुट किया एंड क्यू बिकम माइनस ई एंड वी डी बिकम माइनस वी डी आई कैप. तो माइनस माइनस प्लस, तो जे इक्वल टू एन ई वी डी आई कैप. सो करंट डेंसिटी इज अलोंग आई कैप, मतलब एक्स डायरेक्शन. सो राइट डाउन सिंपली जे एक्स इक्वल टू एन ई वी डी. यहां से हमें दिखेगा वी डी इक्वल टू जे एक्स अपॉन एन ई. अब इस वी डी की वैल्यू मैं यहां से जे एक्स अपॉन एन ई इक्वेशन नंबर थ्री में पुट कर दूंगा, तो वी डी हो गया जे एक्स अपॉन एन ई इक्वल टू ई एच अपॉन बी. इसी इक्वेशन को मैंने रीराइट किया तो वन ओवर एन ई, जे एक्स को मैं यहां ले आया राइट साइड में बाय क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो वन बाय एन ई इक्वल टू ई एच अपॉन जे एक्स बी. नाउ वी डिफाइन अ टर्म्स, जिसे हम बोलते हॉल कोफिशियंट. सो हॉल कोफिशियंट वी कैन डिफाइन एज आर एच इक्वल टू वन ओवर एन ई, एंड वन ओवर एन ई इज एक्चुअली ई एच अपॉन जे एक्स बी. हम एक्सपेरिमेंटली इस आर एच की वैल्यू डिटरमाइन करते हैं, जिसे हम कहते हैं हॉल कोफिशियंट. हो एक्सपेरिमेंटल मेजरमेंट ऑफ हॉल कोफिशियंट, हम एक्सपेरिमेंट में किन किन पैरामीटर को मेजर करते हैं. एज शोन इन फिगर, अब देखिए एक बार वापस डायग्राम. ई एच को हमने कहा है हॉल इलेक्ट्रिक फील्ड. हॉल इलेक्ट्रिक फील्ड वी एच को हम कहते हैं हॉल वोल्टेज. तो ई एच और वी एच में क्या रिलेशन होगा, ई एच इक्वल टू वी एच अपॉन दिस सेपरेशन, दिस सेपरेशन इज बी. तो फॉर्मूला हमें मालूम है ई इक्वल टू माइनस डी वी बाय डी आर. तो डीवी तो हो गया मेरा वी एच और डी आर हो गया सेपरेशन, और इन दोनों एंड के बीच का जो सेपरेशन है वो मेरा हो गया बी. नेगेटिव साइन डायरेक्शन के लिए मैं उसकी बात अभी नहीं कर रहा. जे एक्स हम बोलते हैं करंट डेंसिटी. सो द करंट इज फ्लोइंग इन दिस डायरेक्शन, तो करंट पर यूनिट एरिया, तो हम कौन सा एरिया लेंगे, करंट हमारे इस ऐसे फ्लो हो रही है प्लस एक्स में, तो हम जो करंट का जो परपेंडिकुलर क्रॉस सेक्शन है ये वाला, इसकी हम बात करते हैं. तो ये एरिया होगा बी इंटू टी. सो जे एक्स इक्वल टू आई अपॉन बी टी. तो जब भी हम लिखते हैं जे, तो करंट पर यूनिट एरिया, कौन सा एरिया, द एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन विच इज परपेंडिकुलर टू डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ करंट. यदि मैं कहूँ यदि करंट मान लो ऐसे फ्लो हो रही है, करंट यदि ऐसे फ्लो हो रही है प्लस एक्स में, तो हम ये वाला जो एरिया है, दिस एरिया,
ये जो एरिया आएगा इसे हम बोलते हैं एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो ये वैल्यू मैंने आदर्श की फॉर्मूले में पुट कर दी, तो एस रिप्लेस बाय वी एच अपॉन बी, जे एक्स इज आई अपॉन बी टी, बी सेम रहेगा। सॉल्व करने के बाद बी से बी कैंसिल आउट, वी एच टी अपॉन आई बी। फॉर इलेक्ट्रॉन होल वोल्टेज जो हम एक्सपेरिमेंटली मेजर करते हैं, यदि हमने इलेक्ट्रॉन लिया है मतलब सैंपल मेरा कंडक्टर है या फिर एन टाइप है, तो वी एच का मान मेरा नेगेटिव आता है। इफ वी एच इज नेगेटिव, आर एच इज नेगेटिव। यदि एक्सपेरिमेंटली होल कोफिशियंट नेगेटिव आ रहा है, इट मीन्स द चार्ज कैरियर्स आर इलेक्ट्रॉन्स, एंड इफ चार्ज कैरियर्स आर इलेक्ट्रॉन देन सैंपल इज कंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर। नाउ वी डिस्कस सेम थ्योरी फॉर पी टाइप सेमीकंडक्टर। यदि हमारा सैंपल पी टाइप है तो अब क्या होगा? एज वी नो इन पी टाइप चार्ज कैरियर्स आर होल्स एंड होल इज ए पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल। तो जब हम सैंपल की बात करें तो सेम वही लिया हमने, एक करंट कैरिंग सैंपल, द करंट इज फ्लोइंग अलोंग एक्स डायरेक्शन एंड अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड अलोंग वाई डायरेक्शन। तो यदि हम कहें जो करंट फ्लो हो रही है एक्स डायरेक्शन में, अब हमें ये कब मालूम है होल होता है पॉजिटिव चार्ज, तो होल के मोशन की डायरेक्शन भी होगी अलोंग प्लस एक्स डायरेक्शन, प्लस एक्स डायरेक्शन। तो सिमिलर ए होल इज प्लेस्ड इन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, क्या होगा? चार्ज पार्टिकल प्लेस्ड इन मैग्नेटिक फील्ड एक्सपीरियंस ए फोर्स। नाउ होल्स एक्सपीरियंस ए मैग्नेटिक फोर्स, फॉर्मूला सेम रहेगा एफ बी इक्वल टू क्यू वी डी एच, द ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन क्रॉस बी। क्यू इज प्लस सी, इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है माइनस सी और होल का प्लस सी। वी डी एच इलेक्ट्रॉन होल जो है वो करंट के अलोंग फ्लो करते हैं, तो वी डी एच आई कैप, और बी हो गया बी जे कैप। सारी वैल्यू मैंने यहाँ पुट की, एफ बी हो गया प्लस ई वी डी एच आई कैप क्रॉस बी जे कैप, और वी डी एच इंटू बी मेरा बाहर आ गया आई क्रॉस जे बिकम के कैप। अब देखिए दिस होल एक्सपीरियंस ए मैग्नेटिक फोर्स विच इज ऑल्सो अलोंग के कैप, तो इन होल पर एक फोर्स लगेगा के कैप मतलब जो डायरेक्शन में, तो ये होल अपने पास से हल्का सा डेविएट हो गए ऐसे। तो ये जो सरफेस दिखाई दे रही है आपको, यहाँ नंबर्स ऑफ होल धीरे धीरे इंक्रीज होंगे सो दिस सरफेस बिकम मोर पॉजिटिव एंड द बैक सरफेस, यहाँ पर मेरे इलेक्ट्रॉन की हो जाएगी होल्स की हो जाएगी डेफिशिएंसी, होल कम हो जाएंगे मोर नेगेटिव। अब इन दोनों के बीच में ड्यू टू चार्ज सेपरेशन एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो जाएगा, वो होता है पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर ई एच, के बीच में एक होल वोल्टेज भी डेवलप हो जाएगी वी एच। जो चीज इंटरेस्टिंग है वो क्या है? इंटरेस्टिंग चीज ये है, ये जो फोर्स लग रहा है एफ बी लग रहा है होल के ऊपर, होल पर जो फोर्स लग रहा है वो लग रहा है के कैप में अलोंग जेड डायरेक्शन। और प्रीवियस डायग्राम जो हमने बात की थी इलेक्ट्रॉन्स की, इलेक्ट्रॉन्स पर भी फोर्स लगा था जेड में, मतलब चाहे चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रॉन्स हो या होल हो दोनों पर ही फोर्स लग रहा है जेड डायरेक्शन में। लेकिन डिफरेंस क्या है? यदि होल है सो दिस फ्रंट सरफेस बिकम पॉजिटिव, यदि सैंपल कंडक्टर है मतलब चार्ज के रेट्स इलेक्ट्रॉन है तो वही सरफेस अब बन जाएगी नेगेटिव। चेक करो ओनली ई एच की डायरेक्शन, यहाँ ई एच होता है माइनस के कैप में और ये इलेक्ट्रॉन के केस में होता है प्लस के कैप में। तो यदि हम किसी वोल्टेज सेंसिटिव डिवाइस से वोल्टेज मेजर करें, होल वोल्टेज मेजर करें, तो यदि ये सरफेस है नेगेटिव तो पी टाइप के केस में ये सरफेस हो गया पॉजिटिव। तो इस केस में यदि मेरी होल वोल्टेज आती है नेगेटिव, तो इस केस में मेरी होल वोल्टेज आती है पॉजिटिव। तो हमें ये मालूम है
होल कोफिशियंट जो है वो हमारा वी एच पर डिपेंड करता है। होल कोफिशियंट डिपेंड ऑन वी एच। वी एच नेगेटिव मतलब चार्ज कैरियर्स इलेक्ट्रॉन, सैंपल कंडक्टर और एंटी। वी एच पॉजिटिव मतलब चार्ज कैरियर्स आर होल एंड सैंपल बिकम पी टाइप सेमीकंडक्टर। नाउ होल एक्सपीरियंस फोर्स, तो ड्यू टू चार्ज सेपरेशन एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप हो जाएगा, जिसे हम बोलते हैं होल इलेक्ट्रिक फील्ड। उससे क्या होगा, इन होल्स जो है वो इस इलेक्ट्रिक फील्ड से एक फोर्स एक्सपीरियंस करेंगे, एफ इक्वल टू क्यू ई, क्यू प्लस ई है, और ई एच कहाँ है, अब ई एच मेरा माइनस एक्स के लॉन्ग है, तो माइनस की क्या है, एफ इक्वल टू माइनस क्यू इंटू ई एच। वापिस चेक करो कितनी खूबसूरती है इसमें, कि ये फोर्स है प्लस की कैप में, इलेक्ट्रिक फोर्स है माइनस की कैप में, अगेन टू फोर्स इन ऑपोजिट डायरेक्शन। सो अगेन इन स्टेडी स्टेट बोथ फोर्स आर इक्वल एंड ऑपोजिट, तो अपने जो रिमेनिंग मैथ्स रहेगी वो एकदम सेम रहेगी, एडिटिव रहेगी एन टाइप के लिए, इसलिए मैं उसकी बात नहीं कर रहा। मैंने इसकी बात की है केवल इस चीज को एक्सप्लेन करने के लिए कि यदि सैंपल एन टाइप है तो मेरा वी एच नेगेटिव आता है, और यदि मेरा सैंपल पी टाइप है वही सैंपल अब आपको क्या देगा, वी एच पॉजिटिव। और एप्लीकेशंस की बात हमने स्टार्टिंग में कर ली थी। सो थैंक यू वेरी मच।